दोस्तों हमें क्या मिला है। ये यहाँ की एक हार्श रियलिटी है यहाँ की, इस पॉइंट की। दूसरा देखिए, ये है, आप खुद देख सकते हो, किसी का जवाड़ा है जी। और उसके बाद ये देखिए आप, ये किसी की हड्डी है, देखिए, और किसी का सींग मिला है, ये सींग है किसी जानवर का। देखिए, आप देख सकते हैं जी, कितना खतरनाक मंजर है यहाँ पे, एरिया है ये। जी। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ऊपर देखिए कौवे यहाँ पे काफी है, देखिए। सींग किसका होगा? सींग होगा ही किस चीज का? ये तो